गाइस, मुझे बुखार चल रहा है और अभी मैं एग्जाम भी चल रहा है। मुझे सर्दी हो गई है, इसलिए मम्मी को भाप दिलवा रही है। एग्जाम है। हाँ, खुशी भी ले रही है। कोल्ड हो जाता है, सर्दी हो गई है। ये हमारी मशीन है। खुशी के टाइम आई थी, अभी तक काम आ रही है। खुशी दूर है ना, डू नॉट टच। इसमें से बहुत गरम गरम भाप निकल रही है। थोड़ा दूर रहना ना, क्योंकि मशीन नहीं छूना। ऐसी थोड़ा पास आओ, और ज्यादा लगने लगे ना आज तो थोड़ा दूर हो जाना। थोड़ा पास तो लो, नाक में इनहेल करो गरम हवा। देखिए ऐसे लेते हैं भाप। बहुत गरम गरम लग रहा है। खुशी आप दूर आओ बेटा, आपको भी देंगे, मम्मा देगी आपको। दीदी कैसे ले रही खुशी? खुशी दीदी कैसे ले रही भाप? खुशी दूर है ना, दूर। गरम है। ये पानी गरम हो जाता है। पानी गरम हो गया है। ले टॉवल। पता है हम लोग ढाक के लेते थे पहले, किसी बर्तन में पानी गरम कर लेते थे। ढाक के ले। पहले हम लोग ना नीचे तवेली अवेली में पानी गरम करके लेते थे। अब ये मशीन आ गई। खुशी थोड़ा पास आओ ऐसी। खुशी दीदी कैसे ले रही है? खुशी आप दूर हो, आपको मम्मा देगी। अरे मेरे ऊपर खेल मत करो आप लोग, चलो। ओके, मेरे को भाप लेने दो। गरम है, बहुत गरम है सच्ची में ये। आप लोगों को सर्दी जुकाम होता है तो आप क्या करते हो मुझे कमेंट करके बताना, और मेरे वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। अब मैं भाप लेती हूँ। बाय बाय बाय। ये मेरी बहन है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और